पंचम सर्ग में सीता और लक्ष्मण सहित प्रभु राम का वनगमन चित्रित है। राम सीता को समझाते हैं कि वन जीवन कठिन होगा, किंतु सीता स्वेच्छा से उनके साथ जाने को तैयार हैं। लक्ष्मण भी भाई की सेवा के लिए सर्वस्व त्याग करने को तत्पर हैं। वन यात्रा में नए दृश्य, वृक्ष, नदियाँ और प्रकृति के सौंदर्य का वर्णन किया गया है। राम जन्मभूमि को देखकर भाव विह्वल हो जाते हैं, किंतु अपने प्रण को याद कर आगे बढ़ते हैं। वन देवीगण, आज कौन सा पर्व है जिस पर इतना हर्ष और यह गर्व है। जाना जाना आज राम वन आ रहे, इसीलिए सुख साज सजाए जा रहे। तपस्वियों के योग्य वस्तुओं से सजा, फहराए निज भानु मूर्ति वाली ध्वजा। मुख्य राजरथ देख समागत सामने, गुरु को पुनः प्रणाम किया श्री राम ने। प्रभु मस्तक से गए जहाँ गुरुपद छुए, चोटी तक वे हष्ट रोम गदगद हुए। बोल उठे हम आज सुगौरव युत हुए, सुत तुम वलकल पहन शिष्य से सुत हुए। प्रभु बोले बस यही राम को इष्ट है, क्योंकि पिता के लिए प्रतीत अरिष्ट है। त्रिकालज्ञ हैं आप, आपकी बात से हुए भविष्य चिन्ह मुझे भी ज्ञात से। जो हो व्याकुल आज प्रजा परिवार है, उन सब का अब सभी आप पर भार है। माँ मुझको फिर देख सकें जैसे सही, पिता पुत्र की प्रथम याचना है यही। भाव देख उन एक महाव्रत निष्ठ के, भर आए युग नेत्र वरिष्ठ वशिष्ठ के। कहा उन्होंने वत्स चाहता हूँ अभी, किंतु नहीं कल्याण इसी में है सभी। देव कार्य है और उदित आदर्श हो, उचित नहीं फिर मुझे की क्षोभ स्पर्श हो। मुनि रक्षक सम करो विपिन में वास तुम, मेटो तप के विघ्न और सब त्रास तुम। हरो भूमि का भार भाग्य से लभ्य तुम, करो आर्य सम वन्य चरों को सभ्य तुम। जो आज्ञा कह रामचंद्र आगे बढ़े, उदयाचल पर सूर्य तुल्य रथ पर चढ़े। रुदित जनों को छोड़ बैठ उसमें भले, सीता लक्ष्मण सहित राम वन को चलें। प्रजा वर्ग के नेत्र नीर से पंथ सिंचा, रुकता रुकता महाभीड़ से रथ खिंचा। सूर्योद्भासित कनक कलश पर केतु था, वह उत्तर को फहर रहा किस हेतु था। कहता सा था दिखा दिखा कर कला, यह जंगम साकेत देव मंदिर चला। सुन के कई कर्म जिसे लज्जा हुई, पाकर मानो ताप गलित मज्जा हुई। वैदेही को देख वधुगण बच गया, कोलाहल युग भाव पूर्ण तब मच गया। उभय और थी खड़ी नगर नर नारियां, बरसाती थी सासुर सुमन सुकुमारियां। करके जय जयकार राम का धर्म का, करती थी अपवाद के कई कर्म का। जहाँ हमारे राम वहीं हम जाएंगे, वन में ही नवनगर निवास बनाएंगे। ईंटों पर अब करें भरत शासन यहाँ, जन समूह ने किया महा कल कल वहाँ। हर कर प्रभु का राज्य कठोरा के कई, प्रजा प्रीति भी हरण करे अब यह नहीं। भाभी को यह भाव जताने के लिए, लक्ष्मण ने निज नेत्र उधर प्रेरित किए। वैदेही में पुलक भाव था भर रहा, प्रिय गुणानुभव रोम रोम था कर रहा। के कई का स्वार्थ राम का त्याग था, परम खेद था और चरम अनुराग था। राम भाव अभिषेक समय जैसा रहा, वन जाते भी सहज सौम्य वैसा रहा। वर्षा हो या ग्रीष्म सिंधु रहता वही, मर्यादा की सदा साक्षिणी है मही। सत्य धर्म का श्रेष्ठ भाव भरते हुए, जन समूह को स्वयं शांत करते हुए। विपिनातुर वे किसी भांति आगे बढ़े, पहुँचे रथ से प्रथम मनोरथ पर चढ़े। रखकर उनके वचन लौटते लोग थे, पाते तक्षण किंतु विशेष वियोग थे। जाते थे फिर वहीं टोल के टोलियों, आते जाते हुए जल्दी कल्लोल जों। संबोधन कर पौर जनों को प्रीति से, बोले हंसकर राम यथोचित रीति से। रोकर ही क्या विदा करोगे सब हमें, आना होगा नहीं यहाँ क्या अब हमें। लौटो तुम सब यथा समय हम आएंगे, भाव तुम्हारे साथ हमारे जाएंगे। पहुँचाते हैं दूर उसी को शोक में, जिससे मिलना हो न सके फिर लोक में। बोल उठे जन भद्र न ऐसा तुम कहो, देते हैं हम तुम्हें विदा ही कब अहो। राजा हमने राम तुम्ही को है चुना, करो न तुम यूँ हाय लोकमत अनसुना। जाओ यदि जा सको रोंद हमको यहाँ, यूँ कह पथ में लेट गए बहुजन वहाँ। अश्व अड़े से खड़े उठाए पैर थे, क्योंकि समझते प्रेम और वे बैर थे। ऊंचा कर कुछ वक्ष कंधरा संग में, शंखालोडन यथा उदग्र तरंग में। करता है गंभीर अम्बुनिधि नाद ज्यों, बोले श्री रामचंद्र सविषाद यूं। उठो प्रजाजन उठो, तजो यह मोह तुम,
करते हो किस हेतु विनत विद्रोह तुमसे प्यारा कौन मुझे कातर न हो, मैं अपना भी त्याग करूं तुम पर कहो। सोचो तुम संबंध हमारा नित्य का, जब से भव में उदय आदि आदित्य का। प्रजा नहीं तुम प्रकृति हमारी बन गए, दोनों के सुख दुख एक में सन गए। मैं स्वधर्म से विमुख नहीं हूँगा कभी, इसीलिए तुम मुझे चाहते हो सभी। पर मेरा यह विरह विशेष विलोक कर, करो न अनुचित कर्म धर्म पथ रोक कर। होते मेरे ठोर तुम ही है आग्रही, तो क्या तुम भी आज नहीं करते यही। पालन सहज सुयोग कठिन है धर्म का, हुआ अचानक लाभ मुझे सत्कर्म का। मैं वन जाता नहीं रूठ कर गेह से, अथवा भय दौर्बल्य तथा निस्नेह से। तुम ही कहो क्या तात वचन झूठे पड़े, असद वस्तु के लिए परस्पर हम लड़े। मान लो कि यह राज्य अभी मैं छीन लूं, कांटों में से सहज कुसुम सा बीन लूं। पर जो निज नृप और पिता का भी न हो सकता है कभी प्रजा का वह कहो। ऐसे जन को पिता राज्य देते कहीं, जिसको उसके योग्य मानता मैं नहीं। तो अधिकारी नहीं प्रजा के भाव से, सहमत होता स्वयं न उस प्रस्ताव से। किंतु भरत के भाव मुझे सब ज्ञात हैं, हम में वे जड़ भरत तुल्य विख्यात हैं। भूलोगे तुम मुझे उन्हें पाकर सुनो, मुझे चुना तो जिसे कहूँ अब मैं चुनो। जैसा है विश्वास मुझे उनके प्रति, प्रिय उससे भी अधिक न निकले वे वृत्ति। तो तुम मुझको दूर न पाओगे कभी, देता हूँ मैं वचन मार्ग दे दो अभी। महाराज स्वर्गीय सगर ने राज्य कर, तजा तुम्हारे लिए पुत्र भी त्याज्य कर। भरत तुम्हारे योग्य न हो त्राता कहीं, तो समझेगा राम उन्हें भ्राता नहीं। तुम हो ऐसे प्रजा वृंद भूलो न है, जिनके राजा देव कार्य साधक रहे। गए छोड़ सुख धाम दैत्य संग्राम में, धैर्य धरो तुम वही वीर है राम में। बंधु विदा दो उसी भाव से तुम हमें, वन के कांटे बने कीर्ण कुमकुम हमें। करूं पाप संहार पुण्य विस्तार में, भरूं भद्रता हरूं विघ्न भय भार में। या जाने दो आर्य भगीरथ रीति से, करूं शुल्क ऋण मुक्त पिता को प्रीति से। 100 विघ्नों के बीच व्रतोद्यापन करूं, गंगा सम कुछ नव्य निधि स्थापन करूं। उठो विघ्न मत बनो धर्म के मार्ग में, चलो स्वयं कल्याण कर्म के मार्ग में। तो मुझको उत्साह बढ़ूं विचरूं तरूं, पद पद पर मैं चरण चिन्ह अंकित करूं। क्षिप्त खिलौने देख हटीले बाल के, रख दे माँ जो उन्हें संभाल संभाल के। विभुवाणी से वही पड़े थे जो अड़े, मंत्र मुग्ध से हुए अलग उठकर खड़े। झुक देखे जो किंतु उठाकर सिर उन्हें, पा सकते थे कहाँ पौरजन फिर उन्हें। झोंके सा झट स्वच्छ मार्ग से रथ उड़ा, बढ़ मानो कुछ दूर शून्य पथ भी मुड़ा। चले यथा रथ चक्र अचल भावित हुए, युग पार्श्वों के अचल दृश्य धावित हुए। सीमा पूरी हुई जहाँ साकेत की, पूर्व प्रांतर उद्यान सरित सरखेत की। रुके सधे है हीस उठे रज चूम कर, उत्तरपुरी की ओर फिरे प्रभु घूम कर। जन्मभूमि का भाव न अब भीतर रुका, आदर भाव से कहा उन्होंने सिर झुका। जन्मभूमि ले प्रणति और प्रस्थान दे, हमको गौरव गर्व तथा निज मान दे। तेर कीर्ति स्तंभ शोध मंदिर यथा, रहे हमारे शीर समुन्नत सर्वथा। जाते हैं हम किंतु समय पर आएंगे, आकर्षक तब तुझे और भी पाएंगे। उड़े पक्षी कुल दूर दूर आकाश में, तदपि चंग सा बंधा कुंज गृह पास में। हम में तेरे व्याप्त विमल जो तत्व हैं, दया प्रेम नय विनय शील शुभ सत्व हैं। उन सब का उपयोग हमारे साथ है, सूक्ष्म रूप में सभी कहीं तू साथ है। तेरा स्वच्छ समीर हमारे श्वास में, मानस में जल और अनल उच्छ्वास में। अनासक्ति में सतत नभ स्थिति हो रही, अविचलता में बसी आप तू है मही। गिर गिर उठ उठ खेल कूद हंस बोल कर, तेरे ही उत्संग अजिर में डोल कर। इस पथ में है सहज हुआ चलना हमें, छल न सकी वह लोभ मोह छलना हमें। हम सोरों की प्राची पुराधिष्ठात्री तू, मनुष्यत्व मनुजात धर्म की धात्री तू। तेरे जाएं सदा याद आते रहें, नव नव गौरव पुण्य पर्व पाते रहें। तू भावों की चारु चित्रशाला बनी, चारित्र्यों की गीत नाट्यमाला बनी। तू है पाठावली आर्यकुल कर्म की, पत्र पत्र पर छाप लगी ध्रुव धर्म की। चलना फिरना और विचरना हो कहीं, किंतु हमारा प्रेम पालना है यहीं। हो जाऊं मैं लाख बड़ा नरलोक में, शिशु ही हूँ तुम मातृभूमि के ओक में। यही हमारे नाभिकंज की नाल है, विधि विधान की सृष्टि यहीं सुविशाल है। हम अपने
तुझ दुग्ध धाम के विष्णु हैं अनेक भी एक इसी से जिष्णु हैं। तेरा पानी शस्त्र हमारे हैं धरे, जिसमें अरि आकंठ मग्न होकर तरे। तब भी तेरा शांति भरा सद्भाव है, सब क्षेत्रों में हरा हृदय का भाव है। मेरा प्रिय हिंडोल निकुंजागार तू, जीवन सागर भाव रत्न भंडार तू। मैं हूँ तेरा सुमन चढ़ूँ सरसों कहीं, मैं हूँ तेरा जलद बढ़ूँ बरसों कहीं। सुचि रुचि शिल्पा दर्श सरधन पुंज तू, कला कलित अति ललित कल्पना कुंज तू। स्वर्गाधिक साकेत राम का धाम तू, रक्षित रख निज उचित अयोध्या नाम तू। राज्य जाए मैं आप चला जाऊं कहीं, आऊं अथवा लौट यहाँ आऊं नहीं। रामचंद्र भवभूमि अयोध्या का सदा, और अयोध्या रामचंद्र की सर्वथा। आया झोंका एक वायु का सामने, पाया सिर पर सुमन समर्पित राम ने। पृथ्वी का गुण सरस गंध मन भा गया, खगकुल काकल विकल करुण रव छा गया। क्षण भर तीनों रहे मूर्ति जैसे गढ़े, लेकर फिर निश्वास दीर्घ रथ पर चढ़े। बैठ चले चुपचाप सभी निस्पंद से, बढ़े अस भी निरानंद गति मंद से। पहुँचे तमसा तीर सांझ को संयमी, वहीं बिताई गई प्रथम पथ की तमी। स्वजन सोच संकोच तनिक बाधक हुआ, किंतु भरत विश्वास शयन साधक हुआ। सजग रहे सौमित्र बने प्रहरी वहीं, निद्रा भी उर्मिला सदृश घर ही रही। प्रभु चर्चा में मग्न सुमंत्र समेत थे, बीत गई कब रात सचेता चेत थे। पर दिन पथ में निरख स्वराज समृद्धियाँ, प्रजा वर्ग की धर्म धान्य धन वृद्धियाँ। गोरस धारा सदृश गोमती पार कर, पहुँचे गंगा तीर धीर धृति धार कर। यह थी एक विशाल मोतियों की लड़ी, स्वर्ग कंठ से छूट धरा पर गिर पड़ी। सह न सकी भवताप अचानक गल गई, हिम होकर भी द्रवत रही कल जलमयी। प्रभु आए हैं समाचार सुनकर नया, भेंट लिए गुहराज सपरिकर आ गया। देख सखा को दिया समादर राम ने, उठकर बढ़कर लिया प्रेम से सामने। रहिए रहिए उचित नहीं उत्थान यह, देते हैं श्रीमान किसे बहुमान यह। मैं अनुगत हूँ भूल पड़े कहिए कहाँ, अपना मृग्यावास समझ रहिए यहाँ। कुशल मूल इस मधुर हास पर भूल सब, वारू मैं निज नील विपिन के फूल सब। सहसा ऐसे अतिथि मिलेंगे कब किसे, क्यों न कहूँ मैं अहो भाग्य अपना इसे। पाकर यह आनंद सम्मिलन लीनता, भूल रही है आज मुझे निजहीनता। मैं अभाव में भाव लेखता हूँ तुम्हें, निज ग्रह में ग्रह नहीं देखता हूँ तुम्हें। त्रुटियों पर पद धूल डालिए आइए, घर न देखकर मुझे निहार निभाइए। न हो योग्य आतिथ्य अटल अनुरक्ति है, चाहे मुझ में शक्ति न हो पर भक्ति है। अथवा मृग्याशील कभी फिर भी यहाँ, पढ़ सकते हैं चारु चरणीय पर कहाँ। आ सकती है वार वार माँ जान की, कुल देवी सी मिली मुझे हाँ जान की। भद्रे भूले नहीं मुझे आह्लाद वे, मिथिलापुर के राजभोग हैं याद वे। पेट भरा था किंतु भूख तब भी रही, एक ग्रास में तृप्त न कर दूं तो सही। रूखा सूखा खान पान भी इष्ट है, भाता किसको सदा मिष्ट ही मिष्ट है। तुम सदैव सौभाग्यवती जीती रहो, उभय कुलों की प्रीति सुधा पीती रहो। सिर गूहने हंस उन्हें हंसाकर नृत्य किया, प्रभु ने तत्क्षण उसे अंक में भर लिया। चौंका वह इस बार देखकर राम को, सैवल प्रवृत्त यथा सरोरहु शाम को। ये वलकल दृष्टि कहाँ मेरी रही, कौतुक अब तक देख न पाई वह यही। कहिए ये किस लिए आज पहने गए, कहाँ राज परिधान और गहने गए। क्या मुनि बनकर हरिण भुलाए जाएंगे, क्या वे चंचल सहज समीप न आएंगे। किसी वेश में रहे रूप ही धन्य यह आभरणा वर्ण मुक्त लावण्य यह। वचनों से ही तृप्त हो गए हम सखे, करो हमारे लिए न अब कुछ श्रम सखे। वन का व्रत हम आज तोड़ सकते कहीं, तो भाभी की भेंट छोड़ सकते नहीं। तपस्वियों के विघ्न दूर कर प्रेम से, कुछ दिन हम वनवास करेंगे क्षेम से। देखेंगे पुर कार्य भरत पुण्यस्प्रही, होता है कृतकृत्य सहज बहुजन ग्रही। ऐसा है तो साथ चलेगा दास्य, होगा सचमुच बड़ा विनोदी वास वह। वन में वे चमत्कार हैं सृष्टि के, पलक खुले ही रहें देखकर दृष्टि के। सुविधा करके स्वयं भ्रमण विश्राम की, सब कृतज्ञता तुम ही न ले लो राम की। औरों को भी सखे भाग दो भाव से, कर दो केवल पार हमें कल नाव से। ध्रुव तारक था व्योम विलोक समाज को, प्रभु ने गौरव मान दिया गुहराज को।
प्रकृत व्रत जब सुना परंतु विषाद का, मुरझ गया मन सुमन समान निषाद का। देव मूर्ति वे राज मंदिरों के पले, कुछ सैया पर आज पड़े थे तरु तले। हाय फूलते हुए भाग्य कैसे फले, उस भावुक के अश्रु उमड़कर बह चले। घुरक रही है साए साए कर रात भी, मानो लय में लीन तरंगाघात भी। तब भी लक्ष्मण घूम रहे हैं जाग कर, निद्रा का निज तुच्छ भाग तक त्याग कर। यह किसका अभिशाप न जाने हे अरे, चलती है दुर्नीति राज्य से ही अरे। खोकर ऐसे लाल लिया क्या केकई, क्या करना था तुझे किया क्या केकई। इस भव पर है असित वितान तना सदा, जिसके खंभे दुख शोक भय आपदा। उस अचिंत्य गति गगन तले जब तक पड़े, हम हैं कितने विवश सभी छोटे बड़े। जो प्रभु निज साकेत छोड़ वन को चला, उसके सम्मुख श्रृंगेर वीरपुर क्या भला। पर उसको दूं और कौन उपहार में, होऊंगा कल कृतकृत्य आपको वार में। बद्ध मुष्टि रह गया वीर ज्यों भ्रांत हो, बोले तब सौमित्र बंधु तुम शांत हो। तुमको जिनके लिए दुख या रोष है, स्वयं उनके निज हेतु सौख संतोष है। श्रृंगवेरपुर राज्य करो तुम नीति से, आर्य तृप्त हैं मात्र तुम्हारी प्रीति से। मिला धर्म का आज उन्हें वह धन नया, जिस पर कौशल राज्य स्वयं वारा गया। समय जा रहा और काल है आ रहा, सचमुच उल्टा भाव भुवन में छा रहा। कीट पूर्ण है कुसुम कंटकित है मही, जो सच से बच निकल चले विजयी वही। कर्म हेतु ही कर्म कहीं हम कर सके, तो उनके फल हमें कहाँ से धर सकें। कर्ता मानो जिसे तात भोक्ता वही, बंध मुक्ति की एक युक्ति जानो यही। मेरे लिए विषाद व्यर्थ है धन्य में, सुप्त नहीं हूँ सतत सजग चैतन्य में। मैं तो निज भव सिंधु कभी का तर चुका, राम चरण में आत्मसमर्पण कर चुका। जीव और प्रभु मध्य अड़ी माया खड़ी, वह दुरत्यया और शक्तिशीला बड़ी। साधो उसको और मनाओ युक्ति से, सखे समन्वय करो भुक्ति या मुक्ति से। निकल गई चुपचाप निशा अभिसारिका, पढ़ी द्विजों ने बोधमयी कलकारिका। सबने मज्जन किया निरख प्रातः छटा, स्वर्ण घटित थी रजत जानवी की घटा। लेकर वट का दूध जटा प्रभु ने रची, अब सुमंत्र के लिए न कुछ आशा बची। स्वयं छात्र ले लिया आज वैराग्य क्या, शांत सर्वथा हुआ हमारा भाग्य क्या। प्रभु ने उन्हें प्रबोध दिया तब प्रीति से, व्रत ले तो फिर उसे निभा दे रीति से। जटा जूठ पर छत्र करे छाया भले, किंतु मुकुट की हंसी मात्र है तरु तले। सौम्य यहाँ क्या काम भला विधिवाम का, यह तो है सौभाग्य तुम्हारे राम का। जाकर मेरा कुशल कहो तुम तात से, दो सबको संतोष मिले जिस बात से। मूल तुल्य तुम रहो फूल से हम खिले, कब बीते यह अवधि और आकर मिले। फिर भी ये दिन अधिक नहीं है अल्प हैं, काल सिंधु में बिंदु तुल्य युग कल्प है। समयोचित संदेश उन्हें प्रभु ने दिए, सबके प्रति निज भाव प्रकट सबने किए। कह न सके कुछ सचिव विनीत विरोध में, उमड़ी करुणा और प्रबोध निरोध में। देख सुमंत्र विषाद हुए सब अनमने, आए सुरसरी तीर त्वरित तीनों जने। बैठी नाव निहार लक्षणा व्यंजना, गंगा में ग्रह वाक्य सहज वाचक बना। बढ़ी पदों की ओर तरंगित सुरसरी, मोद भरी मद मत झूमती थी तरी। धोली गुहने धूलि अहिल्या तारिणी, कवि की मानस कोश विभूति विहारिणी। प्रभु पद धोकर भक्त आप भी धो गया, कर चरणामृत पान अमर सा हो गया। हींस रहे थे उधर अस उद्ग्रीव हो, मानो उनका उड़ा जा रहा जीव हो। प्रभु ने दिया प्रबोध हाथ से हेर कर, पोंछा घूने नेत्र नीर मुँह फेर कर। कोमल है बस प्रेम कठिन कर्तव्य है, कौन दिव्य है कौन न जाने भव्य है। जय गंगे आनंद तरंगे कल रवे, अमल अंचले पुण्य जले दिव संभवे। सरस रहे यह भरत भूमि तुमसे सदा, हम सबकी तुम एक चलाचल संपदा। दरस परस की सुकृत सिद्धि ही जब मिली, मांगे तुमसे आज और क्या मैथिली। बस यह वन की अवधि यथाविधि तर सकूं, समुचित पूजा भेंट लौट कर सकूं। उद्भासित थी जैनु नंदिनी मोद में, किरण मूर्तियां खेल रही थी गोद में। वैदे ही थी झलक झलक पर झूमती, त्रिविध पवन गति अलख पलक थी चूमती। बोले तब प्रभु परम पुण्य पथ के पथी, निज कुल की हो कीर्ति प्रिय भागीरथी। तुम्ही पार कर रहे आज किसको अहो, सीता ने हंस कहा क्यों न देवर कहो।
है अनुगामी मात्र देवी यह दास तो, गुहु बोला परिहास बना वनवास तो। वहाँ हर्ष के साथ कुतूहल छा गया, नाव चलिया स्वयं पार ही आ गया। मिलन स्मृति सी रहे यहाँ यह क्षुद्रिका, सीता देने लगी स्वर्णमणि मुद्रिका। गुहु बोला कर जोड़ की यह कैसी कृपा, न हो दास पर देवी कभी ऐसी कृपा। क्षमा करो इस भांति न तुम तज दो मुझे, स्वर्ण नहीं है राम चरण रज दो मुझे। जड़ भी चेतन मूर्ति हुई पाकर जिसे, उसे छोड़ पाषाण भला भावे किसे। उसे हृदय से लगा लिया श्री राम ने, ज्यों त्यों करके विदा किया धी धाम ने। पथ में सबके प्रीति हर्ष विस्मय बने, तीर्थराज की ओर चले तीनों जने। कहीं खड़े थे खेत कहीं प्रांतर पड़े, शून्य सिंधु के द्वीप गांव छोटे बड़े। पथ के प्रहरी वृक्ष झूमते थे कहीं, खगमृग चरते हुए घूमते थे कहीं। छोटी मोटी कहीं कहीं थी झाड़ियाँ, बनी ससादिक हेतु प्राकृतिक बाड़ियाँ। पगडंडी थी गई मार्ग से ठीक यूं, शास्त्र छोड़ बन जाए लोक की लीक ज्यों। टीले दिखे कहीं और भरके कहीं, दृश्य बावड़ी कूप और सरके कहीं। पथ पार्श्वों में मिले पथिक चतवर उन्हें, कौतूहल ने हरा किया सत्वर उन्हें। चरणों पर कर और मुखों पर बिंदु थे, रजपूर्ण थे पद्म अमृतयुत इंदु थे। देख घटासी पड़ी एक छाया घनी, ठहर गए कुछ काल वहाँ कौशल धनी। तुम दोनों क्या नहीं थके मैं ही थकी, सीता कुछ भी और न आगे कह सकी। हंसते हंसते सती अचानक रो पड़ी, तब तो हेम की मूर्ति द्रवत सी हो पड़ी। मुझको अपने लिए नहीं कुछ सोच है, तुम्हें असुविधा न हो यही संकोच है। प्रिय हमारे लिए न तुम चिंता करो, अभी नया अभ्यास तनिक धीरज धरो। जुड़ आई थी महानारियां ग्राम की, वे साधक ही सिद्ध हुई विश्राम की। सीता सबसे प्रेम भाव पूर्वक मिली, लतिकाओं में कुसुम कली सी वे खिली। सुबह तुम्हारे कौन उभय ये श्रेष्ठ हैं, गोरे देवर श्याम उन्हीं के ज्येष्ठ हैं। वैदेही यह सरल भाव से कह गई, तब भी वे कुछ तरल हंसी हंस रह गई। यों स्वच्छंद विराम लाभ करते हुए, मार्ग जनों में भूरि भाव भरते हुए। पर दिन तीनों तीर्थराज में आ गए, द्विगुण पर्व सा भारद्वाज मुनि पा गए। स्वयं त्रिवेणी धन्य हुई उन तीन से, बोल उठे सौमित्र अमृत में लीन से। देखो भाभी तीर्थराज की यह छटा, वर्षा से आ मिली शरद की सी घटा। हंसकर बोली जनक सुता सह स्नेह, श्याम गौर तुम एक प्राण दो देह जो। रामानुज ने कहा कि भाभी क्यों नहीं, सरस्वती सी प्रकट जहाँ तुम हो रही। देवर मेरी सरस्वती अब है कहाँ, संगम शोभा निरख निमग्न हुई यहाँ। धूप छाह का वस्त्र मात्र उसका बड़ा, मंद पवन से लहर रहा है यह पड़ा। प्रभु बोले यह गीत काव्य चित्रावली, तुम माई के लाल जनक की वे लली। अभिव्यक्ति की कुशल शक्ति ही तो कला, किंतु आप अनुभूति यहाँ है निश्चला। तुम ये दो दो कलाकार जीते रहो, मुझे प्रशंसा कठिन एक की भी अहो। सुनो मिलन ही महातीर्थ संसार में, पृथ्वी परिणत यहीं एक परिवार में। एक तीसरे हुए मिले जब दो जहाँ, गंगा जमुना बनी त्रिवेणी जो यहाँ। त्याग और अनुराग चाहिए बस यही, भारद्वाज ने कहा भरा तुम में वही। जाओगे तुम जहाँ तीर्थ होगा वहीं, मेरी इच्छा है कि रहो गृहसम यहीं। प्रभु बोले कृतकृत्य देव यह दास है, पर जनपद के पास उचित क्या वास है। ऐसा वन निर्देश कीजिए अब हमें, जहाँ सुमनसा जनक सुता का मन रमे। अपनी सुधिये कुल स्त्रियाँ लेती नहीं, पुरुष न ले तो उपालंभ देती नहीं। कर देती हैं दान न अपने आप को, कैसे अनुभव करे स्वात्म संताप को। वैदेही की जाति सदैव वैदेहिनी, वन में भी प्रिय संग सुखी कुल गेहिनी। चित्रकूट तब तात तुम्हारे योग्य है, जहाँ अचल सुख शांति और आरोग्य है। जो आज्ञा कह राम सहर्ष प्रयाग से, चित्रकूट की ओर चले अनुराग से। दिखला आए मार्ग आप मुनिवर उन्हें, मिली सूर्य की सुता धन्य धुनिवर उन्हें। जल था इतना अमल की नभसा नील था, विभुवपु के ही वर्ण योग्य समशील था। राजपुत्र भी कलाकार थे वे कृति, धीर धारणा धार धुरंधर ध्रुव धृति। लक्ष्मण लाए दारो लताएं तोड़कर, नौका निर्मित हुई उन्हीं को जोड़कर। सभी निछावर स्वावलंब के भाव पर, सीता प्रभु कर पकड़ चढ़ी निज नाव पर। ज्यों पुरैन पर फुल पद्मनी तर चली, चले सहारा दिए हंस समयुग बलि।
करके यमुना स्नान विलंबट के तले लक्ष्मण सीता राम विकट वन को चले। वहाँ विविध वैचित्र विलक्षण ठाठ थे, अगणित आकृति दृश्य प्रकृति के पाठ थे। वन में अग्रज अनुज है अग्रणी, सीता ने हंस कहा न हो कोई व्रणी। भाभी फिर भी गई न आई तुम कहीं, मध्य भाग की मध्य भाग में ही रही। मुस्काए प्रभु मधुर मोद धारा वही, वन में नागर भाव प्रिय अपना यही। बीते यूं ही अवधि यहाँ हंस खेल कर, हों हम सब कृत्य कष्ट भी झेल कर। आह मैं तो चौंक पड़ी है कक्ष से, फड़फड़ करके कौन उड़ा दृढ़ पक्ष से। देखो पहुँचा हाल कहीं का वह कहीं, वैमानिक हो किंतु मनुज पक्षी नहीं। ऊपर विस्तृत व्योम विपुल वसुधा तले, फिर भी कैसे फाड़ फाड़ अपने गले। वे तीतर नख चंचु मार कर लड़ रहे, कौन कहे किस तुच्छ बात पर अड़ रहे। यहाँ सरल संकुच घनी वनवीथि है, वनस्थली की मांग बनी वनवीथि है। वन लक्ष्मी सौभाग्यवती फूले फले, झूले शिशुसी शांति पवन पंखा झले। आगे आगे भाग रहा है मोर यह, पक्षों से पथ झाड़ चपल चित चोर यह। मचक मचक वह कीस मंडली खेलती, लचक लचक बच डाल भार है झेलती। नाथ सभी कुछ त्याग जानकर झूठ ही, खड़े तपस्वी तुल्य कहीं ये ठूठ ही। इन पर भी तो प्रिय लताएं चढ़ रही, मानो फिर वे इन्हें हरा कर बढ़ रही। कहीं सहज तरु तले कुसुम सैया बनी, ऊँघ रही है पड़ी जहाँ छाया घनी। घुस धीरे से किरण लोल दलपुंज में, जगा रही है उसे हिलाकर कुंज में। किंतु वहाँ से उठा चाहती वह नहीं, कुछ करवट सी पलट लेटती है वहीं। सखी तरवर पद मूल न छोड़ो तुम कभी, एक रूप है वहाँ फूल कांटे सभी। फैलाए या एक पक्ष लीला किए, छाती पर भर दिए अंग ढीला किए। देखो ग्रीवा भंग संग किस ढंग से, देख रहा है हमें विहंग उमंग से। पाता है जो जहाँ ठोर उगता वहीं, मिलता है जो जिसे जहाँ चुगता वही। अत्र तत्र उद्योग सर्व सुख सत्र है, पर सुयोग संयोग मुख्य सर्वस्त्र है। मानो आर्य सभी भाग्य का भोग है, किंतु भाग्य भी पूर्व कर्म का योग है। प्रिय ठीक है भेद रहा है नाम का, लक्ष्मण का उद्योग भाग्य है राम का। नाथ भाग्य तो आज मैथिली का बड़ा, जिसको यह सुख छोड़ न घर रहना पड़ा। वह किसुख क्या हृदय खोलकर खिल गया, लो पलाश को पुष्प नाम भी मिल गया। ओहो कितनी बड़ी केंचली यह पड़ी, पवन पान कर फूल न हो फिर उठ खड़ी। आर्य तब भी हमें कौन भय है भला, वह मरने भी चला मारने जो चला। अच्छा ये क्या पड़े बताओ तो सही, देवर सब नहीं जानते बस यही। विविध वस्तुएं हमें यहाँ हैं देखनी, पर इनसे क्या बने न सुंदर लेखनी। ठीक यहाँ पर शल्य छोड़कर सल गया, नाम रहे पर काम बराबर चल गया। मुस्तक गंधा खुदी है मृतिका है उधर, बने आद्रपद चिन्ह गए सूकर जिधर। देखो सुख शिशु निकल निकल वह नीड़ से, घुसता है फिर वहीं भीत सा भीड़ से। नीरस तरु का प्राण शांति पाता नहीं, जा जाकर भी अवधि बिना जाता नहीं। पास पास ये उभय वृक्ष देखो आहा, फूल रहा है एक दूसरा झड़ रहा है। ऐसी ही दशा प्रिय नरलोक की, कहीं हर्ष की बात कहीं पर शोक की। झाड़ विषम झंखाड़ बने वन में खड़े, कांटे भी हैं कुसुम संग बांटे पड़े। कांटों का भी भार मही माता सहे, जिसमें पशुता यहाँ तनिक डरती रहे। वन तो मेरे लिए कुतूहल हो गया, कौन यहाँ पर विपुल बीज से बो गया। अरे भयंकर नाद कौन यह भर रहा, भाभी स्वागत सिंह हमारा कर रहा। देखा चाहो शब्द वेद तुम तो कहो, फिर देखूंगी अभी शांत ही तुम रहो। वन में सौ भरे पड़े रस के घड़े, ये मटके से लटक रहे कितने बड़े। क्या कर सकती नहीं क्षुद्र की भी क्रिया, पुलक उठी मधुचक्र देख प्रभु की प्रिया। माली हारे सींच जिन्हें आराम से, बढ़ते हैं वे वृक्ष सहज वन धाम से। आह ये गजदंत और मोती पड़े, पके फलों के साथ साथ मानो झड़े। जिन रत्नों पर बिके प्राण भी पण्य में, वे कंकड़ हैं निपट नगण्य अरण्य में। चलियों सब वाल्मीकि महामुनि से मिले, ध्यान मूर्ति निज प्रकट प्राप्त कर वे खिले। वे जो कविकुल देव धरा पर धन्य थे, ये नायक नरदेव अपूर्व अनन्य थे। कवे दासरथी राम आज कृतकृत्य है,
करता तुम्हें प्रणाम सपरिकर भृत्य है, राम तुम्हारा व्रत आप ही काव्य है, कोई कवि बन जाए सहज संभाव्य है। आए फिर सब चित्रकूट मोदित मना, जो अटूट गढ़ गहन वनश्री का बना, जहाँ गर्भगृह और अनेक सुरंग थे, विविध धातु पाषाण पूर्ण सब अंग थे, जिसकी श्रृंगावली विचित्र बढ़ी चढ़ी, हरियाली की झूल फूल पत्ती कढ़ी, गिरिहरि का हर वेश देख वृष बन मिला, उन पहले ही वृषारूढ़ का मन खिला। शिला कलश से छोड़ उत्स उद्रेक सा, करता है नगनाग प्रकृति अभिषेक सा, क्षिप्त सलिल कण किरण योग पाकर सदा, वार रहे हैं रुचिर रत्न मणि संपदा, वन मुद्रा में चित्रकूट का नग जड़ा, किसे न होगा यहाँ हर्ष विस्मय बड़ा। लक्ष्मण ने झट रची मंदिरा करती कुटी, मधु सुगंध के हेतु सरोरहु संपुटी, वास्तु शांति सी स्वयं प्रकट थी जानकी, की मुनियों ने रीति तथापि विधान की, वनचारी जन जुड़े जोड़कर डालियां, नृत्य गान रथ हुए बजाकर तालियां। लेकर पवित्र नेत्र नीर रघुवीर धीर, वन में तुम्हारा अभिषेक करे आओ तुम, व्योम के वितान तेल चंद्रमा का छत्र तान, सच्चा सिंहासन बिछा दे बैठ जाओ तुम। अर्ध्यपाद और मधुपर्क यहाँ भूरी भूरी, अतिथि समादर नवीन नित्य पाओ तुम, जंगल में मंगल मनाओ अपनाओ देव, शासन जनाओ हमें नागर बनाओ तुम। पृथ्वी की मंदाकिनी लेने लगी हिलोर, स्वर गंगा उसमें उतर डूबी अंबर बोर।